अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास इन्फिनिक्स का मोबाइल है एक नोट 7, जिसका मसला ये है कि ये चार्जिंग तो करता है लेकिन स्टोर नहीं करता। इसका जो चार्जिंग वाला जैक है वो काफ़ी रफ़ हो गया है, जिसकी वजह से इसको सही तरह करंट नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से चार्जिंग स्टोर नहीं कर रहा हमारा मोबाइल। चलें शुरू करते हैं। इसको पहले खोलना है हमने। इसको खोलने के लिए पहले हमें LCD सेपरेटर पे थोड़ी देर के लिए रखना पड़ेगा, क्योंकि इसकी बैक साइड जो पेपर लगा होता है या फिर जो इसका कवर होता है, इसको हमने पहले इस तरीके से उतारना है। इसके बाद इसके पेच होंगे जिनको खोलकर हम इसको मोबाइल को ओपन कर सकेंगे। तो दोस्तों, इस तरीके से हमने इसको थोड़ा सा पहले गर्म किया, फिर उसके बाद हमने एक पेपर लिया जिसके ऊपर हमने हल्का सा कोई लिक्विड CTC या पेट्रोल वगैरह कोई भी ले लें आप, और मैंने लगाया है पेपर पे, और इस पेपर के ज़रिए मैं खोल रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। इस लिक्विड की वजह से हम इसको आसानी से खोल सकते हैं। ये देखें, इस तरीके से हमने इसका पहले ये बैक साइड वाला जो पेपर है वो अलग कर लेना है बॉडी से, और इसके बाद इसके नीचे जो पेच लगे हुए हैं वो खोल लेंगे हम। ये बैक साइड वाले पेपर को मैंने अलग कर लिया है। अब इसके बारी बारी पेज खोल लेने हैं। पेज खोलने के बाद इसका जो कड़ा है या केसिंग है इसकी, उसको मैं उतार लूँगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी अपडेट्स मिलती रहें, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तकरीबन सारे खुल गए हैं। अब इसका साइड से मैं कड़ा उतारूँगा। ये देखें, इस तरीके से हल्का सा नाखून के ज़रिए हम इसको थोड़ा सा पुश करेंगे तो ये उतरना शुरू हो जाएगा। ये देखें, इस तरह हमने इसको अलग कर लेना है, और इसकी फिंगर वाली स्ट्रिप होती है, उसको हमने ध्यान से उसका भी ख्याल रखना है कि वो टूट ना जाए। और अब इसकी ये स्पीकर वाली किट उतारनी है, और इसके नीचे जो है वो इसकी हमारी चार्जिंग जैक वाली किट है, उसको भी हम इस तरह से अलग कर लेंगे। अब हमारा काम इस किट पर ही होना है दोस्तों। जैक को हमने बड़ी एहतियात से उतारना है, क्योंकि इसके साथ और भी छोटे छोटे पुर्जे लगे हुए हैं, वो ख़राब ना हो। माइक वगैरह लगा हुआ है इसके साथ। इसके ऊपर हम हीट गन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत छोटी किट है और दूसरे पुर्जे ख़राब होने का ख़तरा है। इसको हम काविये से ही उतारेंगे जैक को दोस्तों। इस तरह चार्जर की तार फंसा कर अगर हम इसको उतारेंगे तो ये आसानी से उतर जाएगा। काविये के ज़रिए पहले साइडों वाले पॉइंटों को हम थोड़ा थोड़ा ऊपर करेंगे, उसके बाद पीछे वाले पॉइंटों पे थोड़ी देर काविये रखेंगे तो ये जैक हमारा उतर जाएगा। देखें, जैक हमारा उतर गया है बिल्कुल ठीक। अब हमने नया जैक लेना है। उसके जो पीछे पाँच पॉइंट होते हैं उनको अपने बारी बारी सोल्ड कर लेना है अच्छी तरह। देखें, इस तरह कावी की मदद से हमने इनको सोल्ड कर लेना है। इस तरह हमने इनको सोल्ड कर लेना है दोस्तों। यहाँ हमने सोल्डर अच्छी तरह लगाना है ताकि बाद में हमें कोई परेशानी ना हो। अब बारी है हमारे इस किट की। इसको हमने लेना है, इसको हमने अच्छी तरह पहले साफ़ कर लेना है CTC या पेट्रोल के ज़रिए। इसके बाद हम कावे के ज़रिए हल्का हल्का इसका सोल्डर लगाएंगे इसके पॉइंटों को। ये देखिए, इस तरीके से हम सोल्ड कर लेंगे सारे पॉइंट्स। अब हमने जैक के जो सा जिसके पॉइंट सोल्ड किए थे वो लेना है, और उसको इसके ऊपर एहतियात से रख देना है हमने। और पहले हम इसके साइडों वाले पॉइंट सोल्ड करेंगे। इसको
जैसे ही हम इसकी साइड वाले पॉइंट सोल्ड करते हैं, ये जैक जो है अपनी जगह पर बैठना शुरू हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, इसके मैंने साइड वाले पॉइंट हैं जो हल्के हल्के सोल्ड किए हैं। इस तरह के साइड वाले पॉइंटों को सोल्ड कर लेना है। अब इसके हमने बैक वाले जो पॉइंट हैं वो उनको सोल्ड करना है बारी बारी। दोस्तों, इन पॉइंट्स को हमने ख़ास तौर पर एहतियात से सोल्ड करना है, क्योंकि इन्होंने हमारी चार्जिंग करनी होती है और डाटा केबल भी शो करनी होती है। इनको हमने अच्छी तरह सोल्ड कर लेना है 5 पॉइंटों को। ये देखिए 5 पॉइंट मेरे सोल्ड अच्छी तरह हो गए हैं। जैक जो है हमारा बिल्कुल ठीक लग चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ऊपर नीचे से मैं आपको दिखाता हूँ। जैक हमारा बिल्कुल जेन्युइन लग गया है। अब बारी आती है इसको फिट करने की। पहले इस किट को हम मोबाइल पर बिठा लेंगे, स्ट्रिप्स वगैरह लगा देंगे इसकी। इसके बाद चार्जिंग वो जो स्पीकर वाली किट है उसको रखेंगे, और इसके ऊपर एक पेच लगा हुआ था वो हम लगा देंगे। और अब हम चार्जर लगाकर चेक कर लेंगे कि हमारा जो जैक है वो सही लगा है या नहीं। जैक हमारा बिल्कुल ठीक लग गया है दोस्तों, चार्जिंग कर रहा है। और देख लेते हैं ये फास्ट चार्जिंग शो कर रहा है या नहीं। फास्ट चार्जिंग भी ये शो कर रहा है। अब मरला आता है इसको फिट करने का। तो सबसे पहले हमने जो कड़ा इसका उतारा था उसको हम इसके ऊपर रख देंगे इस तरीके से। दोस्तों, आपको ये बात बताते चलें कि जो आपका ये फिंगरप्रिंट हम वाली स्ट्रिप है उसका जैक आपने लगा लेना है। और अगर वो आपका मोबाइल ऑन है तो आपके ये फिंगर स्ट्रिप जो है वो काम नहीं करेगी। इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, मोबाइल को फिट करने के बाद इसको रीस्टार्ट करना पड़ेगा, जिसके बाद आपका फिंगर जो है वो काम करना शुरू हो जाएगा। अक्सर मैकेनिक जो हैं वो परेशान हो जाते हैं कि हमारा जो है फिंगर काम क्यों नहीं कर रहा। तो दोस्तों, आपको बता दें, मोबाइल फिट करने के बाद जब आप उसको ऑफ़ करके दोबारा ऑन करेंगे तो ही आपका वो फिंगर काम करना शुरू करेगा। इसके सारे पेज लगा लेने हैं मैंने बारी बारी। ठीक है दोस्तों, इस तरह मैंने सारे पेज इसके लगा लेने हैं। अच्छी तरह इनको लगा लेने हैं पेचों को। अब क्या करना है, मैंने ये सिलिकॉन लेनी है और इसकी चारों साइडों पर इस तरीके से लगा देनी है। चारों साइड पर लगाने के बाद जो कैमरे की साइडें हैं उन पर भी मैंने लगा देनी है इस तरीके से। अब इसकी जो पेपर हमने उतारा था, शीट जो कह लें या पेपर कह लें आप इसको हमने इस पर लगा कर इसको हमने टेप कर देनी है साइडों से। इसको हमने टेप कर कम से कम 4-5 घंटे के लिए छोड़ देना है। आप कस्टमर को दे दें तो अगर कस्टमर खुद भी बाद में टेप उतार सकता है इसकी। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको चारों साइडों पर टेप के छोटे छोटे पीसेस काट कर लगा देने हैं। टेप लगाने का मकसद ये है कि जो इसके अंदर सिलिकॉन में लगाई है वो सूख जाएगी तो हमारा मोबाइल सेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों।
मोबाइल हमारा बिल्कुल रेडी है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।